तो फाइनाली फ्रेंड्स आज आम आपको से वाटरफॉल देखा जाऊँ जो विषय आम कही। तो फ्रेंड्स एठू तो आ गाड़ी जीवन ये गाड़ी रखा पड़ो हमको ऐसे रास्ता दे जावा पड़ो रास्ता जा पड़ो। तो ये गाड़ी रखिक जावा पड़ो कहीं से जंगल रास्ता चली चली जा पड़ो। तो चलते जीवा। तो फ्रेंड्स से जगह पाखापाखि कौन सी सेटलूँ और कुछ बाट अच्छे देखिए केन्द्रीय रास्ता जाऊँ कुछ दुई जन सांग अच्छे। तो फाइनल फ्रेंड्स से जगह आम पहुँची जाऊँ तो वाटरफॉल विषय आम कहूँ यहाँ से वाटरफॉल देखिपारे। तो फ्रेंड्स लोकेशन हूँ राकांस का कांगनी वाटरफॉल कटांग कुछ मानने तल अच्छी। तो फ्रेंड्स वीडियो केमती लगला कमेंट करते।